हेलो गाइस, ये मेरा पहला वीडियो है। मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगा कैसे अंडर 20,000 में एक बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हैं। इस पीसी बिल्ड में जो जो कंपोनेंट यूज़ करा जा रहा है वो आप ऑफलाइन मार्केट या फिर ऑनलाइन मार्केट से भी खरीद सकते हैं। इस पीसी में आप लोग हल्का फुल्का गेमिंग और कुछ काम एडिटिंग सब कुछ कर सकते हैं। ये थोड़ा बहुत गेम का भी मज़ा ले सकते हैं आप लोग। 180p तक एडिटिंग भी कर सकते हैं और आप लोगों को कुछ काम हो तो भी कर सकते हैं। या अंडर 20,000 में बेस्ट, मुझे लगता है बेस्ट के पीसी बिल्ड है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहे और आगे देखते रहे। इस बिल्ड में हम लोग जो प्रोसेसर यूज़ करने वाले हैं वो है राइजन 3 32,000Z। इसमें चार कोर और 8 थ्रेड देखने को मिलेगा और इसका बेस क्लॉक 3.6 गीगाहर्ट्ज़ का है और इसका बूस्ट क्लॉक 4 गीगाहर्ट्ज़ का है। ये AMD का सेकेंड जनरेशन का प्रोसेसर है। इसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स आता है वेगा 8। इसमें आप कोई से भी गेम खेल सकते हो, पबजी हो, फ्री फायर हो, COD हो, GTA 5 एट्सेट्रा। अब कोई भी गेम स्मूथली खेल सकते हो, हेवी नहीं, स्मूथली खेल सकते हो आप लोग। इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। आप लोग एडिटिंग करना चाहते हो तो आराम से 180p तक एडिटिंग करके देगा ये। 4K नहीं होगा लेकिन 180p आपको करा के देगा। ये प्रोसेसर उन लोगों के लिए है जो लोग हल्का फुल्का गेमिंग भी करना चाहते हैं और थोड़ा काम भी करना चाहते हैं। उन लोगों के लिए ये बेस्ट प्रोसेसर है। ये अभी के टाइम पे तो इस प्रोसेसर का ऑनलाइन पे 7,999 दिखा रहा है। अगर आप लोग ऑफलाइन मार्केट चेक करेंगे तो थोड़ा कम भी हो सकता है। आप लोग ऑनलाइन से भी खरीद सकते हैं, ये आप लोगों की मर्ज़ी है। अभी तो इस प्रोसेसर का प्राइस ठीक ठाक दिखा रहा है, नहीं तो लॉकडाउन के टाइम पे तो इस प्रोसेसर का प्राइस बहुत बढ़ गया था। आप लोग चाहे तो इस प्रोसेसर को खरीद सकते हैं। इसके बाद आता है रैम। हम लोग इस बिल्ड में XPG का DDR4 8GB का रैम लगाने वाले हैं। इसका प्राइस 2,400 के आसपास पड़ेगा ऑनलाइन में। अगर आप लोग ऑफलाइन मार्केट चेक करेंगे तो कम भी हो सकता है। अभी के लिए तो हम लोग एक ही 8GB का स्टिक लगाएंगे। अगर आप लोगों को बाद में थोड़ा दिक्कत हो रहा है तो फिर आप लोग 8GB का 2 स्टिक भी यूज़ कर सकते हो। इससे आपका पीसी थोड़ा स्मूथ चलेगा। इस रैम को मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद इस रैम को ट्राई किया है। ये रैम बहुत ही अच्छा है। ये आप लोग देख सकते हैं ऑनलाइन में, और 2 ही लेफ्ट है। आप लोग समझ ही सकते हैं इस रैम का कितना डिमांड है। आप लोग इस रैम को ख़रीद सकते हो। इसका लुक भी एकदम ख़तरनाक है। अगर वीडियो पसंद आ रही है यहाँ तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ये तुम्हारा भाई पहला वीडियो बना रहा है तो थोड़ा सा सपोर्ट दिखा देना। चलो, इसके बाद हम लोग आते हैं हमारे मेमोरी पे। हम लोग यहाँ पे हार्ड डिस्क यूज़ नहीं करेंगे। हार्ड डिस्क थोड़ा सा पीसी को स्लो कर देता है, इसलिए हम लोग SSD यूज़ करेंगे। हमारे SSD पे आता है क्रूसियल का 240GB का। अब लोग स्टार्टिंग में 240GB का लगा लेना। फिर अब लोग को अगर अपडेट करने का मन करे तो अब लोग अपडेट भी कर सकते हैं बाद में। और इसके प्राइस की बात किया जाए तो इसका प्राइस ऑनलाइन पे दिखा रहा है 1477 का। अब लोग ऑफलाइन मार्केट में भी चेक कर सकते हैं, थोड़ा सा कम में मिल जाएगा तो ले लेना वहाँ से ही। और नहीं मिला तो ऑनलाइन में 1477 दिखा रहा है, अब लोग खरीद सकते हो। ये अच्छा SSD है। SSD लगाने से आपका कंप्यूटर का स्पीड भी बढ़ जाएगा और डेस्कटॉप भी जल्दी जल्दी ऑन हो जाएगा। आपका पीसी का परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा हो जाएगा।
इसलिए हम लोग मैं सजेस्ट करूँगा तो SSD का ही। हार्ड डिस्क आप लोग बाद में भी लगा सकते हैं, SSD का ही मैं सजेस्ट करूँगा। अब लोग इसमें कोई सा भी गेम खेल सकते हैं, गेम भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगा, आपका PC भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। ये लगाने से बहुत फ़ायदा है, इसलिए मैं यही सजेस्ट करूँगा। इसके बाद जो आता है वो इस PC बिल्ड में मेन कंपोनेंट है, वो है मदरबोर्ड। हम लोग इस बिल्ड में जो मदरबोर्ड यूज़ करने जानने वाले हैं वो है MSI का B450M मदरबोर्ड। ये अभी के लिए तो ऑनलाइन पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन जब हो जाएगा तो तब आप लोग खरीद सकते हो। ऑफलाइन में भी देख सकते हो, इसका प्राइस 6500 के आसपास है। आप लोग ऑफलाइन में भी देख सकते हो। ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। इसमें इसके बाद आता है हमारा पावर सप्लाई जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं। हमारे इस PC बिल्ड में एंटी स्पोर्ट्स का 450 का पावर सप्लाई है। आप लोग को इसमें इसका प्राइस ऑनलाइन में 2200 तक देखने को मिल जाएगा। आप लोग ऑफलाइन मार्केट भी चेक कर सकते हो, इससे कम भी हो सकता है। ऑनलाइन पे तो 2200 दिखा रहा है। एंड ई स्पोर्ट्स का बहुत ही अच्छा पावर सप्लायर है। आप लोग देख ही सकते हो, ऑनलाइन में सिर्फ एक ही लेफ्ट है। आप लोग समझ ही सकते हो इसका डिमांड। ये बहुत ही अच्छा पावर सप्लायर है। आप लोग बाद में 500 वाट या फिर 550 वाट तक भी पावर सप्लाई लगा कर सकते हो। अभी के लिए तो अब 450 इनफ है इस PC बिल्ड में। ये पावर सप्लाई बहुत ही अच्छा है, सच बोलूँ तो। और इन सब के बाद जो आता है एक कैबिनेट। आप लोगों को तो एक 8 GB कैबिनेट ही बहुत पसंद है, लेकिन 20,000 के बजट में एक अच्छा 8 GB कैबिनेट नहीं मिल सकते, इसलिए आप लोग कोई सा भी कैबिनेट यूज़ कर सकते हैं। मैं आप लोगों को 2-3 कैबिनेट दिखा रहा हूँ, आप लोग कोई सा भी चूज़ कर सकते हैं आपके बजट के हिसाब से। एक कैबिनेट अगर अच्छा हुआ तो अब एक PC का अलग ही लुक देता है, तो आप लोग अपने हिसाब से कैबिनेट चूज़ कर लेना। अब लोग यहाँ से आपका मनपसंद कैबिनेट चूज़ कर लेना अपने अपने बजट के हिसाब से। मैं यहाँ पे 2-4 कैबिनेट दिखा रहा हूँ, आप लोग देख लेना। आपका जो पसंद आए वो ले लेना अपने बजट के हिसाब से। मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि 20,000 के बजट में एक अच्छा 8 GB कैबिनेट नहीं आता। अब लोग कैबिनेट चूज़ करने के बाद टोटल करके देख लेना, 20,000 या फिर 21,000 22,000 के आसपास होगा, तो आप लोग इस बजट में PC बिल्ड कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके जाना।